क्या सर्दी में आपका भी गला सूख जाता है, खराश हो जाती है या आवाज़ बैठ जाती है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ठंड में म्यूकोसल लाइनिंग ज़्यादा ड्राई हो जाती है। तो आप भी ट्राई करें मुलेठी चाय, क्योंकि मुलेठी चाय में जो ग्लाइसिराइजिन होता है वो गले की लाइनिंग को शांत करता है, म्यूकस बैलेंस सपोर्ट करता है और सूखी खांसी शांत होती है। अगले पार्ट में ऐसी ही कोई और हर्बल विंटर टी। जब तक वीडियो लाइक करें और आरोग्य भव को सब्सक्राइब करें।